नमस्ते दोस्तों, ये मेरा बेटा है। इसे कुछ टाइम पहले स्किन की प्रॉब्लम हो गई थी। काफ़ी सारे डॉक्टर्स को दिखाना पड़ा बट इसकी प्रॉब्लम गई नहीं। किसी ने कुछ मेडिसिन भी दी बट कोई उसे फ़र्क नहीं पड़ा। फिर हम यहाँ होम्योपैथिक दवाई लेने आए। डॉक्टर A.K. द्विवेदी ने इसे मेडिसिन दी जिससे 2 दिन में ही इसकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई और तब से ये बहुत खुश है ना पूनम? हाँ, मैं बहुत खुश हूँ इनकी दवाई लेकर। और ये सभी को ये खुद भी बोलता है कि अब तो होम्योपैथी मेडिसिन ही लेना चाहिए। एंड ये डॉक्टर द्विवेदी का फ़ैन भी हो गया है। अभी थोड़ा भी कुछ प्रॉब्लम होता है, अगर खांसी भी आती है तो बोलता है कि डॉक्टर द्विवेदी के पास चलो। तो होम्योपैथी काफ़ी अच्छी मेडिसिन है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और काफ़ी जल्दी भी असर कर रही है। थैंक यू। नमस्कार दोस्तों, स्किन पर एलर्जिक रिएक्शन या स्किन पे फफोड़े आ जाना या दाने पड़ जाना, कभी कभी रेडनेस हो जाना या खूब सारा इचिंग होना परेशानी का कारण बन सकती है। विनम्र जैन जी को उनकी माता जी लेकर के आई। उसके पूरे शरीर पर खूब सारे दाने थे, लाल लाल चकत्ते जैसे थे, खुजली हो रही थी। उन्होंने बोला कि सर इसके स्कूल में एनुअल फंक्शन होने वाला है 3 दिन में ये कैसे ठीक हो जाएगा। बहुत परेशान थी, काफ़ी सारे डॉक्टरों को दिखा दी थी पर स्किन के रैशेस ठीक नहीं हो रहे थे। मैंने उनको विश्वास दिलाया कि 3 दिन होम्योपैथिक दवाइयाँ दीजिए, वो बिल्कुल एनुअल फंक्शन अटेंड कर सकेगा, उसकी परेशानी काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। और हुआ भी यही। होम्योपैथिक दवाई लेने के बाद मास्टर विनम्र बिल्कुल ठीक हो गए और उन्होंने एनुअल फंक्शन भी ज्वाइन किया। उस बच्चे के ऊपर होम्योपैथी का इतना अच्छा प्रभाव पड़ा कि अब उसको कोई भी परेशानी होती है तो वो सीधे मेरे पास आता है और उसके घर वालों को बोलता है कि मुझे डॉक्टर द्विवेदी को दिखाना है और होम्योपैथिक दवाई ही खाना है। बच्चों को होम्योपैथी दवाई बहुत रुचिकर लगती है और मीठी होने के कारण उनका अट्रैक्शन भी इधर होता है। इंजेक्शन नहीं लगाने के कारण डरते भी नहीं है डॉक्टरों से, बहुत फैमिलियर एटमॉस्फेयर मिल जाता है। तो आपके छोटे बच्चे की या बेटे की बेटी की जो भी परेशानी हो, उसको एक बार आप पहले होम्योपैथिक दवाई दे करके देखें। हो सकता है होम्योपैथिक दवाई देने से उसकी बीमारी कम हो जाए या वो पूरी तरह से ठीक हो जाए, तो आपके बच्चे को अनावश्यक इंजेक्शन से डरना नहीं पड़ेगा, इंजेक्शन को देख करके रोना नहीं पड़ेगा, बच्चा स्वस्थ रहेगा, सुखी रहेगा। आप इसी तरीके से होम्योपैथी अपनाएं। थैंक यू, धन्यवाद।